नमस्कार। मैं विवेक कविश्वर नई दिल्ली से सादर आभार व्यक्त करता हूं आदरणीय शिवम झा जी का, रिंकी सोनी जी का और राब्ता की पूरी टीम का, जिन्होंने मुझे इस एकल प्रस्तुति के लिए आमंत्रित किया। राब्ता पोएट्री के प्रबुद्ध पटल पर, जाने माने पटल पर, प्रख्यात पटल पर साहित्य और लेखन को समर्पित एक प्रबुद्ध पटल, जिस पर अपनी प्रस्तुति देना किसी भी रचनाकार के लिए, किसी भी साहित्यकार के लिए एक उपलब्धि समान होता है। हर रचनाकार लालायित रहता है इस पटल पर आने के लिए और अपनी प्रस्तुति देने के लिए। मैं स्वयं इस पटल पर कई बार आ चुका हूँ और हर बार एक अद्भुत संतोष लेकर वापस लौटा हूँ। शिवम जी, रिंकी सोनी और उनकी पूरी टीम के प्रयास से ये पटल बहुत जल्दी आसमान की ऊंचाइयों को छू रहा है और वो दिन भी दूर नहीं कि जिस तेज़ी से ये पटल प्रगति के पथ पर अग्रसर है, बहुत जल्दी इसका नाम पढ़ने के लिए हमें अपनी गर्दन को यूं ऊपर उठाना पड़ेगा और तब नज़र आएगा राब्ता पोएट्री का साइन बोर्ड। आज का काव्य पाठ शुरू करता हूँ। सबसे पहले कुछ भावनाएं माँ सरस्वती को अर्पण करता हूँ। नहीं मांगता माँ, नहीं मांगता माँ मैं तुझसे, मुझको ही तू सब दे दे। नहीं मांगता माँ मैं तुझसे, मुझको ही तू सब दे दे। अंधकार है सकल जगत में, ज्योतिर्मय इसको कर दे। मेरे देश के नर नारी विद्या का पाएं दान सदा, द्वेष क्रोध और हिंसा ढूंढे अपना कोई स्थान नया। मन सबका निर्मल कर दे, नयनों में गंगा जल भर दे। मन सबका निर्मल कर दे, नयनों में गंगा जल भर दे। ज्ञान विश्व से मेरे शब्दों की भी तू अंजुलि भर दे। ज्ञान विश्व से मेरे शब्दों की भी तू अंजुलि भर दे। बहुत दूर जाना है मुझको, बहुत दूर जाना है मुझको, पथ मेरा निष्कंटक हो। बहुत दूर जाना है मुझको, पथ मेरा निष्कंटक हो। विवेक को भी तू ममता का एक अनोखा निर्झर दे। विवेक को भी ममता का तू एक अनोखा निर्झर दे। अंधकार है सकल जगत में, ज्योतिर्मय इसको कर दे। माँ वीणा पाणी से, माँ सरस्वती से आशीर्वाद लेकर मैं आगे बढ़ता हूँ। मुझे कमेंट्स नज़र नहीं आ रहे हैं इस काव्य गोष्ठी के। मैं देख पा रहा हूँ कि अभी तक 3 श्रोता जुड़ चुके हैं और यहाँ 3 न्यू कमेंट्स भी नज़र आ रहे हैं लिखे हुए, लेकिन कोई कमेंट नज़र नहीं आ रहा। अगर हो सके तो मुझे कमेंट्स दिखाए जाएं, जिससे मैं उपस्थित श्रोताओं का अभिवादन कर सकूं। नहीं तो मैं इस कार्यक्रम के समाप्ति पर हर एक कमेंट को पढ़ूंगा और उसे एक्नॉलेज करूंगा। श्रृंगार मेरा मनपसंद रस है। मैं श्रृंगार में सृजन करना बहुत सहज और आनंदपूर्ण महसूस करता हूँ। वैसे मैं हास्य रस को छोड़कर लगभग सभी रसों में लिखता हूँ, मगर श्रृंगार और कुछ हद तक वीर रस मेरे पसंदीदा रस हैं। ओज में लिखना भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। आज श्रृंगार से ही शुरू करता हूँ। अपनी सखी से कुछ वार्तालाप की पंक्तियाँ सुनाता हूँ। क्यों नीलाभ नभ को सांवला सा तुम बनाती हो, क्यों नीलाभ नभ को सांवला सा तुम बनाती हो। क्यों रूठ कर मुझको मुझी से तुम दुराती हो। क्यों नीलाभ नभ को सांवला सा तुम बनाती हो।
क्यों रूठ कर मुझको मुझी से तुम दुराती हो, मेरी सखी तुम ये भले से जानती होगी, मुझको मोगरे की गंध से तुम ही मिलाती हो। मेरी सखी तुम ये भले से जानती होगी, मुझको मोगरे के गंध से तुम ही मिलाती हो, क्यों रूठ कर मुझको मुझी से तुम दुराती हो। जब तुम मुस्कुराती हो मेरा चंपा संवरता है, जब तुम मुस्कुराती हो मेरा चंपा संवरता है, तुम खिलखिलाती हो मेरा गुलमोहर हंसता है। जब तुम मुस्कुराती हो मेरा चंपा संवरता है, तुम खिलखिलाती हो मेरा गुलमोहर हंसता है। तेरी नजरें झुका लेना लजाना छुई मुई का सा, तेरी नजरें झुका लेना लजाना छुई मुई का सा, तेरा खामोश रहना सूरज बिना सूरजमुखी सा है। तेरा नजरें झुका लेना लजाना छुई मुई का सा, तेरा खामोश रहना सूरज बिना सूरजमुखी सा है। बहुत कम बोलती है तू, शब्द हर तोलती है तू, बहुत कम बोलती है तू, शब्द हर तोलती है तू, मगर जब भी कहे कुछ कान में मधु घोलती है तू। बहुत कम बोलती है तू, शब्द हर तोलती है तू, मगर जब भी कहे कुछ कान में मधु घोलती है तू। जो कम ही नजर आए अनोखा इंद्रधनु है तू, अमृत भरे एक कलश सी मधुमालती है तू, अमृत भरे एक कलश सी मधुमालती है तू। गर्मी से जला है दिन मेरा तू घटा बनकर आ, गर्मी से जला है दिन मेरा तू घटा बनकर आ, मरुथल मेरा है सुलगता नभ छटा बनकर आ। गर्मी से जला है दिन मेरा तू घटा बनकर आ, मरुथल मेरा है सुलगता नभ छटा बनकर आ। मृग नक्षत्र की बूंदें पड़ी प्यासी बहुत सी पी, मृग नक्षत्र की बूंदें पड़ी प्यासी बहुत सी पी, तृष्णा बुझाने गंगधारे शिव जटा बनकर आ, तृष्णा बुझाने गंगधारे शिव जटा बनकर आ। क्यों नीलाभ नभ को सांवला सा तुम बनाती हो, क्यों रूठ कर मुझको मुझी से तुम दुराती हो, मेरी सखी तुम ये भले से जानती होगी, मुझको मोगरे की गंध से तुम ही मिलाती हो। ये थी श्रृंगार से शुरुआत। यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ 28 कमेंट्स दिए गए हैं, लेकिन मुझे कोई नज़र नहीं आ रहा, इसलिए मैं किसी को भी अभिवादन नहीं कर पा रहा हूँ। बहरहाल इतना कहता हूँ कि जो भी जुड़ा हुआ है उसको मेरा सादर अभिवादन, बहुत बहुत धन्यवाद। अक्सर प्रेयसी पर गीत लिखे जाते हैं, प्रेमिका पर गीत लिखे जाते हैं। एक प्रयत्न मैंने किया है प्रेयसी की आंखों में जो लाल डोरे हैं उन पर गीत लिखने का। तेरी आंख के डोरों पर आजा कोई एक गीत लिखें, तेरी आंख के डोरों पर आजा कोई एक गीत लिखें, पलकों के हैं जाल सांवरे उनकी माया को प्रीत लिखें, पलकों के हैं जाल सांवरे उनकी माया को प्रीत लिखें, आजा कोई एक गीत लिखें। तेरी आंख के डोरों पर आजा कोई एक गीत लिखें, पलकों के हैं जाल सांवरे उनकी माया को प्रीत लिखें, आजा कोई एक गीत लिखें। रेशम से तेरे गालों पर हम बीर बहुटी बन उतरे। बीर बहुटी एक छोटा सा रेशमी सा कीड़ा होता है, बहुत मुलायम सा मखमल जैसा, आजकल नज़र नहीं आता वो, लेकिन हम जब छोटे थे बहुत नज़र आता था। रेशम से तेरे गालों पर हम बीर बहुटी बन उतरे, मृदु स्पर्शों के इस जंगल में खुद को खोने की रीत लिखें। रेशम से तेरे गालों पर हम बीर बहुटी बन उतरे,
मृदु स्पर्शों के इस जंगल में खुद को खोने की रीत लिखें, आजा कोई एक गीत लिखें, आजा कोई एक गीत लिखें। गीली माटी पर उंगली से तुमने रेखाएं खींची हैं। 8 लोग जुड़ चुके हैं। दुर्भाग्य से मैं नाम नहीं पढ़ पा रहा, कमेंट नहीं पढ़ पा रहा, फिर भी सभी का बहुत बहुत अभिवादन, धन्यवाद। गीली माटी पर उंगली से तुमने रेखाएं खींची हैं। अरे गीली माटी पर उंगली से तुमने रेखाएं खींची हैं, उनको ज़रा बदल कर हम नाम अपना मनमीत लिखें, उनको ज़रा बदल कर हम नाम अपना मनमीत लिखें, आजा कोई एक गीत लिखें, आजा कोई एक गीत लिखें। सावन भीगी तेरी छवि पर यूं हमने सब कुछ हारा है, सावन भीगी तेरी छवि पर यूं हमने सब कुछ हारा है। मधुर कांपता हाथ तेरा धर, उसमें हम अपनी जीत लिखें। सावन भीगी तेरी छवि पर यूं हमने सब कुछ हारा है, मधुर कांपता हाथ तेरा धर, उसमें हम अपनी जीत लिखें, आजा कोई एक गीत लिखें। तेरे बदन की फिसलन पर पानी बनकर हम फिसलें तो, तेरे बदन की फिसलन पर पानी बनकर हम फिसलें तो, उस मोहक सी बस्ती को हम मोती का एक द्वीप लिखें। तेरे बदन की फिसलन पर पानी बनकर हम फिसलें तो, उस मोहक सी बस्ती को हम मोती का एक द्वीप लिखें, आजा कोई एक गीत लिखें। अंतिम बंद है इस गीत का। तेरे होठों पर खिला हुआ ये रंग सखी मुझको दे दे, तेरे होठों पर खिला हुआ, तेरे होठों पर खिला हुआ ये रंग सखी मुझको दे दे, इस फूल गुलाबी मौसम को पावन मौली सा पीत लिखें। पीले रंग की मौली होती है, लाल भी होती है, पीली भी होती है। तेरे होठों पर खिला हुआ ये रंग सखी मुझको दे दे, इस फूल गुलाबी मौसम को पावन मौली सा पीत लिखें, आजा कोई एक गीत लिखें। तेरी आंख के डोरों पर आजा कोई एक गीत लिखें, पलकों के हैं जाल सांवरे, उनकी माया को प्रीत लिखें, आजा कोई एक गीत लिखें। श्रृंगार रस में बहने के बाद हम आते हैं वास्तविकता पर। ऐसी वास्तविकता जो हमारे समाज में हम सुबह शाम चारों पहर अपने चारों ओर देखते हैं, और देखकर अधिकांश लोग ये कहकर अपने आप को उस स्थिति से अलग कर लेते हैं कि ये तो मेरे साथ नहीं हो रहा, मेरे किसी अपने के साथ नहीं हो रहा, जिसके साथ हो रहा है वो जाने, मेरा क्या। जब तक आग अपने घर तक नहीं पहुंचती कोई चिंता नहीं करता। पड़ोसी का घर चल रहा है तो जलता रहे, मुझे क्या, मैं तो सुरक्षित हूं। इसी भावना से कुछ लिखा है। जितने भी मित्र जुड़े हैं सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक कमेंट नज़र नहीं आ रहे हैं मुझे। एक प्रश्न है मेरा समाज से, तुम क्यों ऐसे मुस्काते हो, तुम क्यों ऐसे मुस्काते हो जब मुस्काने की कोई बात नहीं, तुम क्यों ऐसे मुस्काते हो जब मुस्काने की बात नहीं। अब नज़र आए कमेंट मुझे। धन्यवाद अनीता जी, धन्यवाद दीपाली जी, और धन्यवाद राब्ता मुझे कमेंट दिखाने के लिए। रितु यादव जी जुड़ गई हैं, अनीता नायर जी हैं, दीपाली जी हैं, अजय वर्मा जी जुड़े हुए हैं, राधा कौशिक जी, जो नाम मुझे नज़र आता जाएगा। नलिनी जी नमस्कार, प्रणाम। अनीता जी ने दीपाली जी को भी नमस्कार किया है।
शायद जवाब भी चला गया। तुम क्यों ऐसे मुस्काते हो जब मुस्काने की बात नहीं। जब वो एक अबलासी लड़की दानव से रौंदी जाती थी, जब वो एक अबलासी लड़की दानव से रौंदी जाती थी, तब भी तो तुम मुस्काते थे। जब वो एक अबलासी लड़की दानव से रौंदी जाती थी, तब भी तो तुम मुस्काते थे। पूर्ण चंद्र की किरणों को राहु जब दाग लगाता था, तब भी तो तुम मुस्काते थे। कितनी शर्मनाक बात है। इतनी बड़ी बड़ी दुर्घटनाओं पर, विभीषिकाओं पर, समाज की कुरीतियों पर, समाज के कलंकों पर हम सिर्फ मुस्कुरा के रह जाते हैं। जब वो एक अबलासी लड़की दानव से रौंदी जाती थी, तब भी तो तुम मुस्काते थे। पूर्ण चंद्र की किरणों को राहु जब दाग लगाता था, तब भी तो तुम मुस्काते थे। जब पानी में आटा घोले माँ बच्चे को दूध पिलाती थी, देखिए कितना दर्द है। जब पानी में आटा घोले माँ बच्चे को दूध पिलाती थी, तब भी तो तुम मुस्काते थे, तब भी तो तुम मुस्काते थे। और जब बाप दबा अपनी खांसी बच्चे की फीस चुकाता था, तब भी तो तुम मुस्काते थे। जब पानी में आटा घोले माँ बच्चे को दूध पिलाती थी, तब भी तो तुम मुस्काते थे। और जब बाप दबा अपनी खांसी बच्चे की फीस चुकाता था, तब भी तो तुम मुस्काते थे। तटस्थता और अलिप्तता का क्यों इतना विष है भरा हुआ। तटस्थता और अलिप्तता का क्यों इतना विष है भरा हुआ। विष भरी तेरी मुस्कानों में क्यों इतना विष है भरा हुआ। विष भरी तेरी मुस्कानों में। अब एक प्रश्न है, क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब अशुभ कोई काली छाया घर के आंगन में नाचेगी। क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब अशुभ कोई काली छाया घर के आंगन में नाचेगी। क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब घर की बगिया का गुलाब खुशबू की खातिर टूटेगा। क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब अशुभ कोई काली छाया घर के आंगन में नाचेगी। क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब घर की बगिया का गुलाब खुशबू की खातिर टूटेगा। क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब तांडव करते महाकाल का नेत्र आग बरसाएगा। क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब तांडव करते महाकाल का नेत्र आग बरसाएगा। और क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब महासमर के अंतिम पल में रुदन कोई दहलाएगा। क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब महासमर के अंतिम पल में रुदन कोई दहलाएगा। क्या तब भी तुम मुस्काओगे। धन्यवाद रिंकी सोनी जी, धन्यवाद अजय जी, दीपाली जी, बहुत बहुत धन्यवाद। जब महासमर के अंतिम पल में रुदन कोई दहलाएगा। क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब तेरी अपनी परछाई विभत्स होकर तुम्हें चिढ़ाएगी। क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब तेरी अपनी परछाई विभत्स होकर तुम्हें चिढ़ाएगी। क्या तब भी तुम मुस्काओगे जब मुस्काते होठों के कोनों पर लाल खून मुस्काएगा। जब मुस्काते होठों के कोनों पर लाल खून मुस्काएगा। क्या तब भी तुम मुस्काओगे। अरे बहुत हो चुका मुस्काना, बहुत हो चुका मुस्काना। आंखों में क्रोध उतारो तुम। बहुत हो चुका मुस्काना, आंखों में क्रोध उतारो तुम और अंगारों से करो मित्रता। बहुत हो चुका मुस्काना, आंखों में क्रोध उतारो तुम और अंगारों से करो मित्रता।
अगर वासना खुलकर नाचे, अगर वासना खुलकर नाचे, तुम जमदग्नि सा क्रोध बनो। जमदग्नि एक ऋषि का नाम भी था और जमदग्नि का अर्थ होता है पवित्र अग्नि। अगर वासना खुलकर नाचे, ज्ञान भंडारी जी प्रणाम, राधा कौशिक जी नमस्कार। अगर वासना खुलकर नाचे, तुम जमदग्नि सा क्रोध बनो और दुर्वासा का रूप धरो। तुम जब जमदग्नि सा क्रोध बनो और दुर्वासा का रूप धरो, परशुराम का फरसा या फिर बनो सुदर्शन चक्र और शिव का त्रिशूल बन जाओ। परशुराम का फरसा या फिर बनो सुदर्शन चक्र और शिव का त्रिशूल बन जाओ। अरे वंश तुम्हारा है मानव का, ब्रह्मा ने वरदान दिया है। वंश तुम्हारा है मानव का, ब्रह्मा ने वरदान दिया है अपना विवेक गढ़ने का। परवेज साबिर जी सादर प्रणाम, सदानंद जी नमस्कार। ब्रह्मा ने वरदान दिया है अपना विवेक गढ़ने का, सोया पुरुषार्थ जगाने का। ब्रह्मा ने वरदान दिया है अपना विवेक गढ़ने का, सोया पुरुषार्थ जगाने का। तुम कांटों को पहचानो, फूलों से उनको दूर करो। तुम कांटों को पहचानो, फूलों से उनको दूर करो और फूलों का जीवन रंग डालो, और फूलों का जीवन रंग डालो। ओ मानव, जन्म मिला तुमको, ये मानव जन्म मिला तुमको, ये जन्म सदा चरितार्थ करो। ये मानव जन्म मिला तुमको, ये जन्म सदा चरितार्थ करो। तुम मानव हो, मानव बनकर हर दानवता का अंत करो। तुम मानव हो, मानव बनकर हर दानवता का अंत करो। ये मानव जन्म मिला तुमको, ये जन्म सदा चरितार्थ करो। बहुत बहुत धन्यवाद बिंदु जी। परवेज साबिर जी जुड़े हुए हैं लगातार, अजय वर्मा जी शुरू से जुड़े हुए हैं, नलिनी जी जुड़ी हुई हैं। बहुत अच्छा लग रहा है, आपके कमेंट्स मिल रहे हैं, धन्यवाद। अब एक सवाल अपने आप से ही, धन्यवाद परवेज जी, सादर आभार। सदानंद जी बहुत बहुत धन्यवाद। ज्ञानचंद जी सादर प्रणाम, वाह। हम अक्सर अपने समाज में देखते हैं कि कुछ अवांछित तत्व हमारे चारों तरफ घूमते रहते हैं और हम उनके तरफ बिल्कुल अनभिज्ञ रहते हैं, कोई हमारा ध्यान नहीं होता। शशि लाहौटी जी प्रणाम, उनको हम बहुत लाइटली लेते हैं। कुछ ऐसे ही विचार व्यक्त किए हैं, कुछ तो कहो वो कौन है आखिर, कुछ तो कहो वो कौन है आखिर, मेरी बस्ती में आता है यहीं पर रहने लगता है। मेरी बस्ती में आता है यहीं पर रहने लगता है, फिर बनकर मेरा हिस्सा मुझे खंजर चुभोता है। मेरी बस्ती में आता है यहीं पर रहने लगता है, फिर बनकर मेरा हिस्सा मुझे खंजर चुभाता है। मेरी हंसती हुई आंखों में वो दहशत जगाता है। मेरी हंसती हुई आंखों में वो दहशत जगाता है। कहो तो, कुछ तो कहो वो कौन है आखिर, जाने आता कहाँ से है और फिर जाता कहाँ है वो। जाने आता कहाँ से है और फिर जाता कहाँ है वो, मोहब्बत की इस बस्ती में नफरत को जगाता वो। जहाँ फूलों के डेरे थे वहीं लपटें उठाता वो। जहाँ फूलों के डेरे थे वहीं लपटें उठाता वो। कुछ तो कहो वो कौन है आखिर, मशालें लेके आता है मेरे घर को जलाता है। मशालें लेके आता है मेरे घर को जलाता है, मगर घर बार से पहले मेरे रिश्ते जलाता है। मशालें लेके आता है मेरे घर को जलाता है, मगर घर बार से पहले मेरे रिश्ते जलाता है। माजी भी जलाता है मेरा मुस्तकबिल जलाता है। माजी भी जलाता है मेरा मुस्तकबिल जलाता है। कुछ तो कहो
अरे कुछ तो कहो, वो कौन है आखिर। कभी वो भी इसी आंगन में मेरे संग खेला था, कभी वो भी इसी आंगन में मेरे संग खेला था। इसी आंगन में जलता था वो एक सांझा जो चूल्हा था। कभी वो भी कभी वो भी इसी आंगन में मेरे साथ खेला था। इसी आंगन में जलता था वो एक सांझा जो चूल्हा था। मेरी बस्ती की रौनक को महज बेवा बनाता है, मेरी बस्ती की रौनक को महज बेवा बनाता है। अरे कुछ तो कहो, वो कौन है आखिर। कुछ तो कहो, वो कौन है आखिर। वो आकर लौट जाता है, निशान पर छोड़ जाता है। जी सदानंद जी, सच में पंक्तियां मार्मिक हैं। वो आकर लौट जाता है, निशान पर छोड़ जाता है। हम जिंदों को भी मुर्दों के सरीखा तोड़ जाता है। वो आकर लौट जाता है, निशान पर छोड़ जाता है। हम जिंदों को भी मुर्दों के सरीखा तोड़ जाता है। जिसे माँ बहन कहता था महज औरत बनाता है। पंक्ति की गहराई में जाइए। जिसे माँ बहन कहता था महज औरत बनाता है। कुछ तो कहो, वो कौन है आखिर। अरे कुछ तो कहो, वो कौन है आखिर। तुम कुछ तो कहो, वो कौन है आखिर। वो कौन है आखिर। बाहर निकलते हैं इस मूड से। कई बार मन करता है अपने सखा से, जीवन सखा से, जीवन सखी से एक प्रश्न पूछने का। बहुत साधारण सा प्रश्न है लेकिन बहुत गहरा भी है। जब मैं मुझसा नहीं रहूंगा, जब मैं मुझसा नहीं रहूंगा, क्या तब भी मुझको चाहोगी। धन्यवाद राधा कौशिक जी। जब मैं मुझसा नहीं रहूंगा, क्या तब भी मुझको चाहोगी। अरे जब मैं मुझसा नहीं रहूंगा, क्या तब भी मुझको चाहोगी। धूल उम्र को मलिन करेगी, क्या फिर भी मुझको चाहोगी। धूल उम्र को मलिन करेगी, क्या फिर भी मुझको चाहोगी। जब मैं मुझसा नहीं रहूंगा, क्या तब भी मुझको चाहोगी। जिस गति से मैं अब चलता हूं, कल उस गति को खो दूंगा। शाश्वत परिवर्तन है ये जीवन का, हर एक के जीवन में आता है। जिस गति से अब मैं चलता हूं, कल उस गति को खो बैठूंगा। अजय भाई, नलिनी जी, बहुत बहुत धन्यवाद। जिस गति से मैं अब चलता हूं, कल उस गति को खो बैठूंगा। आज श्वास में दावा नल है, कल राख झाड़ता बैठूंगा। जाने क्या ढूंढती रहती हैं ये आंखें मुझ में, राख के ढेर में शोला है न चिंगारी है। आज श्वास में दावा नल है, कल राख झाड़ता बैठूंगा। बूढ़ा शेर नहीं धर पाता आशा शिकार को पाने की। बूढ़ा शेर नहीं धर पाता आशा शिकार को पाने की, क्या फिर भी मुझको चाहोगी। क्या फिर भी मुझको चाहोगी। सोनिया जी, बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए, सादर प्रणाम। क्या तुमने बूढ़ा बास कभी उस आसमान में देखा है। कभी भी बूढ़े बास को हम उड़ता हुआ नहीं देख सकते। क्या तुमने बूढ़ा बास कभी उस आसमान में देखा है। क्या बूढ़े बादल को तुमने सावन उंडेलते देखा है। क्या तुमने बूढ़ा बास कोई उस आसमान में देखा है। क्या बूढ़े बादल को तुमने सावन उंडेलते देखा है। नहीं प्रकृति भी सह पाती गति जीवन धारा घटने की। नहीं प्रकृति भी सह पाती गति जीवन धारा घटने की। क्या फिर भी मुझको चाहोगी।
बोलो, क्या फिर भी मुझको चाहोगी? जीवन की संध्या जब आए ये रंग सभी फीके पड़ते। जीवन की संध्या जब आए ये रंग सभी फीके पड़ते। स्पर्श बोध और दृष्टि बोध सब बिना सलीके के रहते। जब जीवन की संध्या आए ये रंग सभी फीके पड़ते। स्पर्श बोध और दृष्टि बोध सब बिना सलीके के रहते। अंग अंग से छूटी जाती हर जिजीविषा बस जीने की। अंग अंग से छूटी जाती हर जिजीविषा बस जीने की। क्या फिर भी मुझको चाहोगी? क्या फिर भी मुझको चाहोगी? मैं तो चलना भी भूलूंगा और सपने भूलेंगे उड़ना। मैं तो चलना भी भूलूंगा और सपने भूलेंगे उड़ना। मेरी कविता के भाव सभी भूलेंगे खिल खिल कर हंसना। मैं तो चलना भी भूलूंगा और सपने भूलेंगे उड़ना। मेरी कविता के भाव सभी भूलेंगे खिल खिल कर हंसना। बिलख उठेंगे सृजन सभी स्मृतियां रोएंगी यौवन की। बिलख उठेंगे सृजन सभी स्मृतियां रोएंगी यौवन की। क्या फिर भी मुझको चाहोगी? क्या फिर भी मुझको चाहोगी? मुरझाए फूलों को उनकी नियति सहनी पड़ती है। सच्चाई जीवन की यही है। मुरझाए फूलों को उनकी नियति सहनी पड़ती है। मंदिर के हो या गणिका के धारा में डुबकी मिलती है। पूनम माहेश्वरी जी नमस्कार। वो फूल चाहे मंदिर के हों या किसी वेश्या के घर से निकले हुए हों, सबको धारा में ही अर्पण किया जाता है, धारा में ही बहाया जाता है। मुरझाए फूलों को उनकी नियति सहनी पड़ती है। मंदिर के हों या गणिका के धारा में डुबकी मिलती है। महत्व सभी धूमिल होते हैं जब आए बेला जाने की। महत्व सभी धूमिल होते हैं जब आए बेला जाने की। क्या फिर भी मुझको चाहोगी? क्या फिर भी मुझको चाहोगी? जब मैं मुझसा नहीं रहूंगा क्या तब भी मुझको चाहोगी? धूल उम्र को मलिन करेगी, क्या फिर भी मुझको चाहोगी? क्या फिर भी मुझको चाहोगी? चल चलाओ की बेला की बात कर रहे हैं। जब हम जाने की बात करते हैं या मलिन उम्र की बात करते हैं तो जीवन का अंतिम पड़ाव भी नजर आता है, जो सबसे बड़ी सच्चाई है जिंदगी की। हर एक की जिंदगी में वो पड़ाव आता है, लेकिन जैसे जैसे वो पड़ाव नजर आने लगता है, विशेषतः मेरी उम्र में पहुंचने के बाद, जब लगता है वो पड़ाव बिल्कुल सामने है और कभी भी हम तक पहुंच सकता है, तब बरबस ये शब्द फूटते हैं कलम से। पूनम मल्होत्रा जी नमस्कार। बिंदु जी, आज तो सभी रसिक श्रोता जुड़े हुए हैं। सदानंद जी, दीपाली जी, रितु यादव जी, राधा कौशिक जी, नलिनी जी, अजय वर्मा जी, सब शुरू से जुड़े हुए हैं। सलीम खान जी, वाह, धन्यवाद जुड़ने के लिए। तो मैं जीवन के अंतिम पड़ाव की बात कर रहा था। जीवन के अंतिम पड़ाव पर आ जाओ, मिल जाओ मुझको। ऐसी सखी जो बहुत दिन से नहीं मिली है, उसके लिए एक संदेश है, उसके लिए एक आमंत्रण है, उससे एक मनुहार है। जीवन के अंतिम पड़ाव पर आ जाओ, मिल जाओ मुझको। नहीं अकेला अब रह सकता, बाहुपाश में ले लो मुझको। धन्यवाद सोनिया जी, आपका वाह वाह बहुत अनमोल है मेरे लिए। जीवन के अंतिम पड़ाव पर आ जाओ, मिल जाओ मुझको। नहीं अकेला अब रह सकता, बाहुपाश में
ले लो मुझको, बाहुपाश में ले लो मुझको। तुम आओ चनाब में धुलकर, बिंदु काव्यांजलि जी प्रणाम। तुम आओ चनाब में धुलकर, तुम आओ बगुलों से मिलकर, बगुलों की पवित्रता साथ लेकर आओ, चनाब में धुलकर अपनी सारी अशुद्धियां छोड़ कर आओ। तुम आओ चनाब में धुलकर, तुम आओ बगुलों से मिलकर, जिस रास्ते से भी तुम आओ उसके स्मृति चिन्हों को लेकर। तुम आओ चनाब में धुलकर, तुम आओ बगुलों से मिलकर, जिस रास्ते से भी तुम आओ उसके स्मृति चिन्हों को लेकर। फूल गुलमोहर सी बन आओ, फूल गुलमोहर सी बन आओ, गंध मोगरे सी बन आओ। फूल गुलमोहर सी बन आओ, गंध मोगरे सी बन आओ, नए घड़े के महकी महकी महक सांस में भर कर आओ। फूल गुलमोहर सी बन आओ, गंध मोगरे सी बन आओ, नए घड़े की महकी महकी महक सांस में भर कर आओ। यायावर झोंके पर डोले, यायावर बादल को कहते हैं, यायावर झोंकों पर डोले, यायावर झोंकों पर डोले, मीत पपीहा पी पी बोले। यायावर झोंकों पर डोले, मीत पपीहा पी पी बोले, इंद्रधनुष का रेशा रेशा तुझे ढांप कर अपना साले। जयनाथ जी प्रणाम। यायावर झोंकों पर डोले, मीत पपीहा पी पी बोले, इंद्रधनुष का रेशा रेशा तुझे ढांप कर अपना साले। ना वो दिन हो ना हो रात ना वो दिन हो ना हो रात, संधि काल की हो बरसात। ना वो दिन हो ना वो रात, संधि काल की हो बरसात, स्वप्न झिझकते उतर रहे हों, गात गात सुधियां सौगात। ना वो दिन हो ना हो रात, संधि काल की हो बरसात, स्वप्न झिझकते उतर रहे हों, गात गात सुधियां सौगात। मृदंग पर स्पर्शों सी चंचल, अवंशी की धुन जो मन चल। मृदंग पर स्पर्शों सी चंचल, अवंशी की धुन जो मंचल, अद्भुत पुलक भरो अपने में, नेह तंतुओं का हो अंचल। अद्भुत पुलक भरो अपने में, नेह तंतुओं का हो अंचल। नभ से उतरो बने चांदनी, नभ से उतरो बने चांदनी, घुले जीभ पर कोई फिरनी। नभ से उतरो बनी चांदनी, घुले जीभ पर कोई फिरनी। तुम पलछिन से मुक्त हो चलो, समाज के और समय के बंधन तोड़ दो। तुम पलछिन से मुक्त हो चलो, प्रकटो जो चौकन्नी हिरनी। नभ से उतरो बने चांदनी, घुले जीभ पर कोई फिरनी। तुम पलछिन से मुक्त हो चलो, प्रकटो जो चौकन्नी हिरनी। नई दुल्हन सी आतुर आओ, नई दुल्हन सी आतुर आओ, कांजीवरम में भर भर आओ। नई दुल्हन सी आतुर आओ, कांजीवरम में भर भर आओ। हर मौसम बांधे पायल में, सावन धारा सी झर आओ। नई दुल्हन सी आतुर आओ, कांजीवरम में भर भर आओ। हर मौसम बांधे पायल में, सावन धारा सी झर आओ। मैं रंगोली बनवा लूंगा, मैं रंगोली बनवा लूंगा, शुभ चिन्हों को सजवा लूंगा। अरे मैं रंगोली बनवा लूंगा, शुभ चिन्हों को सजवा लूंगा। गोबर लीपे आंगन में फिर पांव कृष्ण के रंगवा दूंगा। मैं रंगोली बनवा लूंगा, शुभ चिन्हों को सजवा लूंगा। गोबर लीपे आंगन में फिर पांव कृष्ण के रंगवा लूंगा। शहनाई अब बजने को है, शहनाई शहनाई अब बजने को है, धुन सितार की छिड़ने को है। शहनाई अब बजने को है, धुन सितार की छिड़ने को है। मधुर कोकिला स्वर को साधे, नई भैरवी गाने को है। शहनाई अब बजने को है, धुन सितार की छिड़ने को है।
मधुर कोकिला स्वर को साधे, नई भैरवी गाने को है। जीवन भर की मधुस्मृतियों को और अकेला सह ना पाऊं। बहुत कमज़ोर हो जाता है आदमी जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है। धन्यवाद राधा जी, आपके मुझे लगातार कमेंट्स मिल रहे हैं। ऋतु जी, आपके भी कमेंट्स लगातार मिल रहे हैं। जीवन भर की मधुस्मृतियों को और अकेला सह ना पाऊं। जीवन भर की मधुस्मृतियों को और अकेला सह ना पाऊं। तू ही कह दे, अरे तू ही कह दे, इस वियोग में किसको खोऊं किसको पाऊं। जीवन भर की मधुस्मृतियों को और अकेला सह ना पाऊं। तू ही कह दे, इस वियोग में किसको खोऊं किसको पाऊं। बोलो कब तक तुम आओगी, मन पंछी अब उड़ने को है। बोलो बोलो कब तक तुम आओगी, मन पंछी अब उड़ने को है। रूप तेरा आंखों में भर के, अब ये हर पल सोने को है। चिर निद्रा। धन्यवाद बीएन पांडे जी। बोलो कब तक तुम आओगी, मन पंछी अब उड़ने को है। रूप तेरा आंखों में भरकर, अब ये हर पल सोने को है। अब ये हर पल सोने को है। आ जाओ तुम मुझसे मिलने, आ जाओ तुम मुझसे मिलने, हर बंधन को तोड़ चलो तुम। कब तक इस दुनियादारी के बंधन में बंधी रहोगी, कब तक संसार के तानों से डरती रहोगी। जी सोनिया जी, आपने ठीक कहा, पीपी बोले। आ जाओ तुम मुझसे मिलने, हर बंधन को तोड़ चलो तुम। स्मृतियां अंतिम श्वास धरे हैं, उसका अब आधार बनो तुम। आ जाओ तुम मुझसे मिलने, हर बंधन को तोड़ चलो तुम। स्मृतियां अंतिम श्वास धरे हैं, उनका अब आधार बनो तुम। ऐसा ना हो इकला ही मैं दूर देश को बढ़ ही जाऊं। ऐसा ना हो इकला ही मैं दूर देश को बढ़ ही जाऊं। तन को आग जला ही देगी, तन को आग जला ही देगी, मन तेरे आंचल धर जाऊं। ऐसा ना हो इकला ही मैं दूर देश को बढ़ ही जाऊं। तन को आग जला ही देगी, मन तेरे आंचल धर जाऊं। तन को आग जला ही देगी, मन तेरे आंचल धर जाऊं। ऐसा ना हो इकला ही मैं दूर देश को बढ़ ही जाऊं। मेरा आज का समय समाप्त होता है। 4 मिनट ज़्यादा ले लिए हैं मैंने वैसे भी। बहुत आनंद आया इतने अच्छे श्रोताओं के सामने पढ़ने में। जिनके कमेंट्स बताते हैं उन्होंने कविता का कितना आनंद लिया और कविता को कितना समझा। जो लोग शुरू से जुड़े वो आखिर तक जुड़े रहे, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। प्रभा कपूर जी भी जुड़ गई हैं, राधा कौशिक जी, बीएन पांडे जी, सोनिया गोयल जी, सोनिया अक्स जी, ऋतु यादव जी, अजय भाई, रिंकी, राधा कौशिक जी। किस किस का नाम लूँ मैं? दीपाली जी, सदानंद जी, वाह, बीएन पांडे साहब, बहुत बहुत धन्यवाद। राब्ता का, शिवम भाई, रिंकी और सारी टीम का मुझे एक बार फिर मौका देने के लिए आपसे रूबरू होने का। हर बार की तरह इस बार भी बहुत अच्छा लगा आप सबके सामने पढ़ना, आपको अपने दिल की बातें बताना, आपकी प्रतिक्रियाएं पढ़ना। हर चीज़ को कहीं ना कहीं रुकना है, मैं यहीं रुकता हूँ और इस आशा से रुकता हूँ कि आपको मेरे कुछ शब्द याद रहेंगे और फिर दोबारा राब्ता की टीम मुझे बुलाएगी, फिर मैं आपसे रूबरू होऊंगा। बहुत धन्यवाद सारे श्रोताओं का मुझे इतने ध्यान से सुनने के लिए। मैं आपका आभारी हूँ और सदैव इस प्रोग्राम को याद रखूँगा, आपकी प्रतिक्रियाओं को याद रखूँगा। धन्यवाद। शुभ रात्रि। जय हिंद। वंदे मातरम।